कोयल लाइक चिड़ै, मैना, तोता सभी बोल रहे हैं। सो के उठे शक्ल अजीब लग रहा है ना गाइस, कितनी जोर जोर से मतलब कोयल मधु मीठा आवाज़ में अपना सुर में सभी को गुड मॉर्निंग बोलते हुए वो अपना भाषा में, ओके ना गाइस, हम लोग का भाषा ये है, उनका भाषा वो सुन सकते हैं। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, तो देख ही सकते, सुन ही सकते हैं ना गाइस। और गाइस सभी को बोलना भूलिए, सो सभी को गुड मॉर्निंग, जय श्री राम, राधे राधे, जय हाय, जय श्री राम, वंदे मातरम। हमारे यूट्यूब फैमिली